हेलो दोस्तों, आज आया हूँ बजीत परोट के कॉलोनी में। देखिए आज बॉयल राइस दिया हूँ खाने के लिए। कितने मज़े से ये लोग खा रहे हैं। और कलर देख लीजिए दोस्तों, कितना बेहतरीन बेहतरीन कलर है। वाह। तो आइए दोस्तों, पहले आपको दिखा दें बजीत परोट का सेकंड क्लच का प्रोग्रेस क्या है। आते हैं इस मटकी की ओर। ये फीमेल अंडा लेके बैठी है। ये फीमेल भी अंडा लेके बैठी हुई है। इसमें ओहो 5 अंडा दिख रहा है दोस्तों। यहाँ 3 अंडा है। वाह, यहाँ तो चिक्स निकल गया है दोस्तों, 2 चिक्स दिख रहा है। पता नहीं और भी है क्या। और इस वाले मच्छी में थोड़ा अपना भाई थोड़ा देखने को दो। ओह माय गॉड, इसमें तो काफ़ी सारा 6 अंडा दिख रहा है। 3 चिक्स है और 3 अंडा भी दिख रहा है इसमें। 4 अंडा दिख रहा है। 3 चिक्स 4 अंडा। वाह, बहुत अच्छा रिजल्ट है इसमें। ओहो, इसमें 1 अंडा है और 4 चिक्स। 4 चिक्स दिख रहा है और 1 अंडा है दोस्तों। ये देखिए फीमेल कैसे फीड करा रही है। और ये वाले मच्छी में वाह, यहाँ तो 5 अंडा है। और इस वाले मच्छी में काफ़ी सारा अंडा होना चाहिए। थोड़ा दिखाना भाई, ओए दिखाना, हटो तो नहीं दिखाना चाहिए। और इस वाले मच्छी में ओह माय गॉड 3 3 6 9 अंडा जिसमें दोस्तों 2-3 अंडा खराब दिख रहा है। खराब हो गया वो। और इस वाले मच्छी में क्या है भाई, यहाँ भी फीमेल अंडा लेकर बैठी हुई है। थोड़ा जाने दो भाई इधर। और इस वाले मच्छी में फीमेल है, अंडा नहीं आया है। और ओहो, यहाँ 6 अंडा है और 1 अंडा इसमें अनफर्टाइल है, खराब हो चुका है। और ओह माय गॉड, यहाँ 4 अंडा 2 चिक्स है। और इस वाले मटकी में तो अभी अंडा लेके बैठी हुई है। और इस वाले मटकी में दोस्तों वाह, यहाँ भी चिक्स आ चुका है दोस्तों। और यहाँ अंडा लेके बैठी है। थोड़ा सा था ना भाई। वाह, और इस वाले मटकी में क्या है भाई, यहाँ भी काफ़ी सारा अंडा है। लेकिन अंडा दिखाना नहीं चाह रही है, यहाँ तो थोड़ा सा। ओहो, यहाँ पर भी काफ़ी सारा अंडा है। ये भी अंडा लेकर बैठी हुई है। और ये भी अंडा लेकर बैठी हुई है दोस्तों। और इस मटकी में 1 चिक्स बचा हुआ है, जो कि बड़े मज़े से सो रहा है। ये इसको जगाता हूँ अभी। ओए हीरो, अरे पूरा नींद में है। ओए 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 ओए, पूरा नींद में है। तुम बाहर नहीं आओगे क्या? चलो जाओ, सो जाओ। ये अभी थोड़ा सा छोटा है, जाओ। इसके ढक्कन को रख देता हूँ भाई। ये था ब्रीडिंग प्रोग्रेस दोस्तों सेकंड क्लच का। और ये देखिए, ये जो है, क्या भाग रहे हो यार? आ तो जाओ, आ तो जा, भाग रहे। ये मेरा दोस्त है। वाह, आ गया। पूरा दोस्ती है हमारे साथ इसका। अच्छा बॉन्डिंग है। एक राइट में नहीं। अब लो,
क्या बदमाशी कर रहा बाबू तुम? क्या बदमाशी कर रहा बाबू तुम? बहुत अच्छा दोस्त है मेरा। ये हैंड टाइम हो गया है हमारे साथ, इसको डर नहीं लगता है हमसे। हाथ नहीं काटो बाबू। ओए ओए ओए, अरे अरे अरे, ओए ओए ओए, चले जा, खाना खा जा, जा ना, जा ना यार। अरे जाता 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 जाता, ओए काटेगा तो भगा देंगे तुमको हम, जाना यार। कितना प्यारा कलर है, पूरा वाइट है ये। और वाह, चल जा।